अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं शराज और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामुअलैकुम। नाजरीन मोहतरम, अक्सर आपने सुना होगा कि पाक फ़िज़ाइया ने ऐलान किया है कि मशकों की वजह से फ़लाँ तारीख से इस्लामाबाद पेशावर मोटरवे बंद रहेगी और सिर्फ इस्लामाबाद से बुरहान तक का रास्ता खुला हुआ होगा। नाजरीन मोहतरम, PF की जानिब से हर साल ऐसी मशकें की जाती हैं जिन्हें रोड रनवे ऑपरेशन का नाम दिया जाता है। नाजरीन मोहतरम, पाकिस्तान में ऐसा हर साल किया जाता है और ये करने का बुनियादी मकसद पाक फ़िज़ाइया के पास मौजूद बाकायदा रनवेज़ के अलावा मुनासिब हमवार के तहत ज़मीन पर किसी भी हंगामी सूरत हाल के नतीजे में तैयारों को उतारने, फ़िज़ा में वापस बुलंद करने, दोबारा मसल्ला और ईंधन भरने की सलाहियत को जांचना है। नाज़रीन मोहतरम, गुज़िश्ता बरस मार्च में पाकिस्तान की मरकज़ी शाहराह मोटरवे को लगभग 6 घंटों के लिए हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया था और इसकी वजह यह थी कि पाक फ़िज़ाइया के जंगी तैयारों ने मोटरवे के कुछ हिस्सों को एमरजेंसी लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए इस्तेमाल करने की मशक की थी और हमने ये जानने की कोशिश की थी कि ऐसा क्यों किया जाता है। नाज़रीन मोहतरम, लड़ाका तैयारों को लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए किस तरह की जगह दरकार होती हैं, ये जानने के लिए हमने एयर मार्शल रिटायर्ड मसूद अख्तर से बात की है। नाज़रीन मोहतरम, साबिक़ा एयर मार्शल मसूद अख्तर का कहना था कि हर किस्म के तैयारों बशमूल जंगी जहाज़ों में लाउड क्लासिफिकेशन नंबर्स होते हैं और बाकायदा रनवेज़ के अलावा जंगी तैयारे की लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए किसी सतह के इंतखाब से कबल इन नंबर्स को मलूज़ खातिर रखा जाता है। एक मुकम्मल तौर पर लोडेड मसल्ला जंगी जहाज़ का वज़न 30 से 50 हज़ार पाउंड तक हो सकता है। नाज़रीन मोहतरम, जबकि एयर बस का वज़न कमोबेश 1 लाख पाउंड तक होता है। तैयारे के लोड क्लासिफिकेशन नंबर के हिसाब से लैंडिंग और टेक ऑफ की सतह को इतना ही मजबूत, लंबा और चौड़ा होना चाहिए। प्यारे दोस्तों, इन्होंने बताया कि अमूमी तौर पर तैयारे को लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए 9 से 10 हज़ार फीट या कमोबेश 3 किलोमीटर लंबी जबकि 150 फुट चौड़ी सतह दरकार होती है। नाज़रीन मोहतरम, हंगामी लैंडिंग के लिए सिर्फ सतह की लंबाई और चौड़ाई देखी जाती है जबकि इसकी मजबूती इतनी अहम नहीं होती। इसके बाद हमने उनसे पूछा था कि इस मकसद के लिए मोटरवे को ही क्यों इस्तेमाल किया जाता है, तो उसके जवाब में उनका कहना था कि मौजूदा रनवेज़ के अलावा पाकिस्तान की फ़िज़ाइया के पास मोटरवे ही ऐसी जगह है जहाँ ये काम हो सकता है। नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तानी फ़िज़ाइया तकरीबन गुज़िश्ता 10 बरसों से मोटरवेज़ को इस किस्म की मशकों के लिए इस्तेमाल कर रही है। जब इनसे पूछा गया कि मोटरवे की तामीर से पहले पाक फ़िज़ाइया इस नौइयत की मशकें किधर करती थी, तो उनका जवाब था कि इस मकसद के लिए बाकायदा रनवेज़ और एयरफील्ड इस्तेमाल की जाती थी, हाईवेज़ या मोटरवेज़ नहीं। नाज़रीन मोहतरम, उनका कहना था कि हर साल ये मशक की जाती है और इसका बुनियादी मकसद हमारे हवाबाजों और अमले के अरकान की हंगामी सूरत हाल के बारे में तैयारी है ताकि इन्हें मालूम हो सके कि ज़रूरत के वक्त हंगामी लैंडिंग और टेक ऑफ किस तरह मुमकिन होगा और दुश्मन के लिए भी ताकि उनको मालूम हो कि हमारा इन्हिसार सिर्फ बाकायदा रनवेज़ पर नहीं है। नाज़रीन मोहतरम, एक सवाल के जवाब में उनका कहना था कि पाक फ़िज़ाइया मोटरवे पर किस किस जगह तैयारे उतारने और फ़िज़ा में बुलंद करने की सलाहियत रखती है। दोस्तों, इसका इल्म सिर्फ फ़िज़ाइया को ही होता है और इस तरह की तफसीलात को आम नहीं किया जाता। नाज़रीन मोहतरम, सिर्फ पाकिस्तान बल्कि हमसाया मुल्क इंडिया और दुनिया के दीगर ममालिक में भी एयर फोर्सेस इस नौइयत की मशकें करती रहती हैं। उनका कहना था कि इंडिया में यह काम कम और काफ़ी देर में शुरू हुआ, ताहम पाकिस्तान में यह बाकायदगी से और काफ़ी अरसे से हो रहा है। दोस्तों, BBC की एक रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया ने पहली मरतबा जंगी तैयारा दिल्ली को आगरा से मिलाने वाली जमुना एक्सप्रेस वे पर उतारने की मशक मई 2015 में की थी। एक मिराज 2000 जंगी जहाज़ ने कामयाबी से सड़क पर लैंडिंग की और टेक ऑफ किया था। नाज़रीन मोहतरम, साबिक़ा एयर मार्शल मसूद अख्तर ने बताया कि इन्होंने सर्विस के दौरान पहली मरतबा स्वीडन की फ़िज़ाइया को मोटरवेज़ पर इस तरह की मशकें करते देखा जहां साब तैयारों को इस्तेमाल किया गया था, जबकि वहां अब भी इस तरह की मशकें साब गिरेपन तैयारों को इस्तेमाल करते हुए की जाती हैं। नाज़रीन मोहतरम, BBC से बात करते हुए एक रिटायर्ड एयर कमोडोर का कहना था कि इन मशकों का मकसद ये है कि अगर जंगी हालात हैं और फ़िज़ाइया की बाकायदा एयरफील्ड मसरूफ़ हैं या हमले की जद में हैं और ऐसे में अगर एक तैयारे के पास मतलूबा मकदार में ईंधन नहीं है या कोई और हंगामी सूरत हाल है तो इसको लैंड करवाने के लिए मुनासिब जगह की मौजूदगी ज़रूरी है। नाज़रीन मोहतरम, ये मशकें सिर्फ एमरजेंसी लैंडिंग और टेक ऑफ की तैयारी के लिए होती हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाक आर्मी पाइंदाबाद और अपने गुमनाम मिरज के नाम नारा ज़रूर कमेंट कीजिएगा। नाज़रीन मोहतरम, इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगा। अपना और अपने अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।